অ্যাম্বুলেন্সটা দেখানো আমাকে, অ্যাম্বুলেন্সের ফটো দেখা। অবৈধ পার্কিং থেকে সিটি অটো সরাতে বলেছিল পুলিশ, আর তাতেই পাল্টা বিক্ষোভ দেখাতে থাকে সিটি অটো চালকেরা, যার জেরে যানজটের সম্মুখীন হতে হয় সাধারণ মানুষ থেকে বহু জরুরি পরিষেবার গাড়িকেও। করোনা পরিস্থিতিতে সেই যানজটে আটকে যায় একটি অ্যাম্বুলেন্সও, পরে পুলিশ সেই অ্যাম্বুলেন্সকে রাস্তা করে দেয়। ঘটনা শিলিগুড়ির সেবক মোড়ে। অর্ধেক রাস্তা আটকে পার্কিং, তার জেরে বাড়ছে যানজট। সেই অবৈধ পার্কিং থেকে সিটি অটো সরাতে বলেছিল পুলিশ, আর তাতেই পাল্টা রাস্তা আটকে বিক্ষোভ দেখাতে থাকলেন সিটি অটো চালকেরা। আর সেই বিক্ষোভের জেরে যানজটে আটকে গেল বহু জরুরি পরিষেবার গাড়ি, যানজটে আটকে যায় অ্যাম্বুলেন্সও, পরে পুলিশ সেই অ্যাম্বুলেন্সকে রাস্তা করে দেয়। ঘটনা শিলিগুড়ির সেবক মোড়ের। সেখানে বহুদিন ধরে সেবক রোডের দুপাশে সিটি অটো ডাবল লাইন করে পার্কিং করে রাখেন চালকেরা, যা পুরোপুরি অবৈধ। বহুবার সেই চালকদের গাড়ি সরাতে বলেও লাভ হয়নি। করোনা পরিস্থিতিতে শহর জুড়ে রোগীদের নিয়ে অ্যাম্বুলেন্স যাওয়া আসা করছে, এছাড়াও অক্সিজেন ওষুধ নিয়ে গাড়িগুলি যাচ্ছে। সেখানে এই চালকদের বিক্ষোভে সেবক মোড়ে আটকে যায় বহু গাড়ি, তার মধ্যে জরুরি পরিষেবার গাড়িও ছিল। ফলে এই চালকদের সচেতনতা নিয়ে উঠছে প্রশ্ন। আজ সেখানে পুলিশ গেলেও প্রথমে সিটি অটো সরাতে চাইছিলেন না চালকেরা। তবে এর আগেও এই সমস্যা নিয়ে সরব হয়েছেন ব্যবসায়ীরা। এদিন ঘটনাস্থলে সাংবাদিকেরা গেলে কয়েকজন চালক গাড়ি না সরিয়ে পাল্টা সাংবাদিকদের অশালীন কথা বলতে থাকেন, পুলিশকে ঘিরে ক্ষোভ দেখাতে থাকেন। এদিন এভাবে রাস্তা আটকে চালকদের বিক্ষোভের প্রতিবাদে সরব হন ব্যবসায়ীরা। গাড়িটা যখন স্ট্রাইক হলো আমাদের অটো, তখন দিব লাইন তো হবে। হ্যাঁ, ওদিকে গাড়িতে লাগানো যে যা আসছিল ওদিকে লাগাচ্ছে, যেদিকে পাই যেদিকে লাগাচ্ছে, যেদিকে মিডিয়ে পাইছে মিডিয়ে লাগাচ্ছে। এভাবে আমরা গাড়িটা লাগাইলাম, লাগাই আমাদের পুরো গাড়ি অটো যাচ্ছে না, ঠিক আছে। এভাবে লাগালে পরে পেশার লোক আসলো, এসে আমরা আপনার বক্তব্যটা বলতেছি। এই হইতে তো আর আমাদের বলে ডবল লাইন এখানে কেন আমরা আমাদের স্ট্রাইক করলো, ওর জন্য ডবল ট্রিপল লাইন আছে। রোড রোড কোনো ব্লক হয় না, এটা আমরা বন্ধ করে রাখছি, তার জন্যই এই এয়ারপোর্টগুলো জ্যাম। समस्या ये अभी तक यहाँ पर लाइन थी, अब उस पार भी बराबर लाइन लगने लगी है। एक साइड का जाम खत्म नहीं हुआ, दूसरा साइड का भी स्टार्ट हो गया है। हमारा ये मानना है कि इधर सिंगल लाइन हो, कम ऑटो लगे, आए एक और स्टैंड बनाए, कोई बात नहीं, उसको ट्रिप वाइज करे। ये एकदम जंक्शन है, हर गाड़ियाँ आती जाती है, यहाँ पर जाम होना बिल्कुल सही नहीं है। जाम बहुत खतरनाक है, दिन रात आपकी एम्बुलेंस वैन घूम रही है, पेशेंट को लेकर घूम रही है, और जिस प्रकार से यहाँ पे ऑटो का डबल ट्रिपल जाम लग रहा है, इसको थोड़ा संभालना ही पड़ेगा। हम इनको ना नहीं कर रहे हैं, हमारा ये करे लेकिन भीड़ हटा के करे, थोड़ा कम करके करे, उस साइड की लाइन ना लगाए। एक साइड लगा रहा है ना, ऑलरेडी एक स्टैंड टाइप का दिया हुआ है इनको, तो दो साइड नहीं लगाए। हमारी हार्डवेयर मर्चेंट एसोसिएशन जो है वो बिल्कुल प्रशासन के साथ है। हमारा ये मानना है कि हम अगर ये जो भी है यहाँ पर बिल्कुल ये रास्ता जो है ये सिंगल ही लाइन लगना चाहिए, और प्रशासन इस विषय में अच्छा काम कर रही है। देखिए यहाँ पे जो पहले से एक तरफ लगी थी, यही काफ़ी थी परेशानी बढ़ाने के लिए। प्रशासन बोल रही है आप लोग यहाँ पे डिसिप्लिन से रहो, लेकिन इस तरफ तो ये कोई डिसिप्लिन मेंटेन कर ही नहीं रहे हैं, और समस्या बढ़ाने के लिए रोड के उस पार भी उन्होंने पूरी ऑटो की लाइन बनानी शुरू कर दिया है। हालात ये है कि आदमी जो है अगर उस तरफ फुटपाथ पर जाना चाहे या फुटपाथ से इधर आना चाहे तो ना आ सकता है ना जा सकता है। एक ऑटो दूसरे ऑटो से बिल्कुल चिपक के रह रहा है, ना किसी के आने की जगह, और ट्रैफिक जो आप देख रहे हो एक सिंगल लाइन के अलावा दूसरा लाइन बगल से जा ही नहीं सकता है। और ये जो कंडीशन है ये मतलब सेवक रोड एक सबसे इम्पोर्टेंट रोड है, लेकिन इसको ख़राब करने के अलावा और कुछ भी रास्ता नहीं बचा इनके पास। डबल नहीं, कभी कभी आप दिन में आके देखोगे तो ट्रिपल लाइन तक चली जाती है। अब तो इनको उस पार भी आ गए हैं। इनको यहाँ पे देखिए एक लाइन दी गई है, उस लाइन से इनको कोई मतलब ही नहीं है। जहाँ मर्जी आते हैं ऑटो खड़े कर देते हैं, और सबसे बड़ी बात देखिए सिंगल लाइन है, मतलब अगर कोई लेफ्ट लेना चाहे तो लेफ्ट तो कोई ले ही नहीं सकता है। सर जो रास्ते में हमें 20 मिनट लगना चाहिए, इनकी वजह से हमें 45 मिनट से बेसी लगता है। पैसेंजर में जो जिस तरह से लोग पैसेंजर को बिठाते हैं,
जहाँ पे दो या चार आदमी बैठना चाहिए वहाँ पे लोग आठ या दस आदमी बैठाते हैं। तो अब इस पर देखिए, कोविड इतना पुराना हो गया कि इसमें ज़्यादा बोलने की दरकार ही नहीं है। आप ऑटो के अंदर देखिए, आप खुद ही समझ जाएंगे कि किस तरह से ये लोग जो है कोविड को बढ़ावा दे रहे हैं। समस्या जो है वो आपके सामने है, जिस हिसाब से लाइन लगा हुआ है, प्रशासन से पहले भी गुहार की है, इनसे भी गुहार की है कि कम से कम आप सिंगल लाइन लगाएं ताकि कम से कम जो टर्निंग ले रहा है या जहाँ के ट्रैफिक जाम नहीं हो। आज इतनी इमरजेंसी सेवा है, यह जो परिस्थिति है एम्बुलेंस का है, कुछ भी इमरजेंसी है तो वो कम से कम ब्लॉक नहीं। देखिए, चलना इनको भी है, चलना हमको भी है। ये तो है नहीं कि एक बार इनको बोले सब हट जाइए तो वो हट नहीं सकेंगे। इनकी भी रोजी रोटी है, इनको भी हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते। लेकिन ठीक है, सिचुएशन ऐसा होना चाहिए कि सब मिल के चले, किसी को तकलीफ नहीं हो, इनको भी नहीं हो, हमको भी नहीं हो, और अपने जो आम जनता है यहाँ की पब्लिक उनको भी नहीं। आज अगर यहाँ जाम लगेगा तो उनको भी तकलीफ, रास्ता जाम होगा, मार्केट जाम होगा, अननेसेसरी केओस बढ़ेगा। और अभी ये समय नहीं है कोरोना में कि कहीं भी जाम या कुछ किया जाए।